सर हमने बाकी तो देखी, वो आप मार्केट में भी दे रहे थे जी तो आया ये मेटल की मशीनें भी आप मार्केट में दे रहे हैं इस वक्त के नहीं? सर यही मैं चैलेंज की एक आपसे बात करना चाह रहा था कि मैंने असल में एक चैलेंज एक्सेप्ट किया हुआ है कि मैं और मेरा एक अपना खुद का टारगेट भी है कि मैं मार्केट से इंशाल्लाह वुडन की मशीन खत्म कर दूं। मार्केट से आपको 50 अंडों की लकड़ी में मशीन मिलती है सर 4500 रुपए की। सही हो गया, ऐसे ही है। मैं आपको मेटल की 4500 रुपए में दूंगा, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अलावा कोई भी नहीं बना रहा। हम दाना साफ करने वाली सीट क्लीनर मेटल में बना रहे हैं। चैलेंजिंग प्राइस है जी। पक्की बात है, पूरा चैलेंज कहीं पे सर ऑन एयर चैलेंज कर रहा हूँ, ठीक है? जबरदस्त, ये प्राइस आपको कहीं नहीं मिलेगी इस हवाले से कि ये पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अलावा और कोई भी नहीं बना रहा। हम कम बजट में अपना कोई कारोबार शुरू कर सके, और मेरे ख्याल से कम बजट में सबसे बेहतरीन आइडिया यही है। اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اپنے تمام فرینڈ فینسی ان چینل ویورز کو آپ کا دوست عظیم افضل اپنی ایک نئی ویڈیو کے اندر خوش آمدید کہتا ہے۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم مغل انکوبیٹرز کے اوپر موجود ہیں، اور ان کے پاس مختلف طرح کے انکوبیٹر جو موجود ہوتے ہیں اس کی تاریخ کی ساری معلومات آپ دوستوں کو لے کر دیں گے، اور اس کے علاوہ یہ کافی زیادہ پروڈکٹ جو ہیں وہ انکوبیٹرز کے ہٹ کے جو ہیں وہ بھی تیار کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے بھی آج ہم شہباز بھائی سے ملیں گے اور چیزوں کے بارے میں ڈسکرائب کریں گے کہ کیا کیا چیزیں ان کے پاس موجود ہیں۔ اور یہ ضرور یاد رکھیے گا یہ ایک ہول سیلر ہیں، اور آپ کو مارکیٹ میں سب سے سستے جو ہیں وہ چیزیں دینے کی کوشش کریں گے۔ تو ملتے ہیں اور ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں شہباز بھائی؟ جی الحمدللہ اللہ کا شکر۔ سب سے پہلے تو ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بتائیں کہ ہم اس وقت کہاں پہ موجود ہیں۔ سر آپ اس ٹائم مغل انکوبیٹر کے سیٹ اپ پہ موجود ہیں، یہ ہمارا آفس ہے، ساتھ میں ہمارا ڈسپلے سینٹر ہے، اور پیچھے ہماری ورک شاپ ہے۔ سر لوکیشن کیا ہے، کس جگہ پہ موجود؟ یہ آتا ہے سر جی، اس کو کہتے ہیں میاں میر مارکیٹ، بابا مارکیٹ بھی کہلاتی ہے، اور مغل پورہ سے آپ آگے ہیں تو لال پل سے رائٹ سائڈ پہ یہ مارکیٹ ہے، غازی آباد پھاٹک کے ساتھ۔ کہ پورے پاکستان میں کہیں پہ بھی جو دوست جو مشین چاہے مل جائے گی؟ جی جی بالکل بالکل سر، ہماری الحمدللہ پاکستان سے ہٹ کے بھی مشینیں گئی ہیں، ہماری فلپین میں مشینیں گئی ہیں الحمدللہ۔ ماشاءاللہ جی۔ وہ دو ہمارے جو ہے وہ ٹیسٹر کہہ لیں، دو ٹیسٹنگ کے لیے مشینیں گئی تھیں فلپین میں ہماری، اور الحمدللہ وہ کامیابی ہوئی ہیں۔ ماشاءاللہ جی دوستو، یہ تو بہت اچھی بات ہے کہ پاکستان سے جو ہے یہ ایکسپورٹ جو ہے وہ چیزوں کو کر رہے ہیں، تو ان کی جو ایکسپورٹ کوالٹی کی چیزیں ہیں وہ آپ دوستوں کو دکھانی شروع کرتے ہیں، اور ان سے باری باری ہر چیز کی ڈیٹیل لیتے ہیں۔ جی شہباز بھائی، سب سے پہلے تو ہمارے دوستوں کو یہ بتائیں کہ کتنی اقسام کی پروڈکٹس بنا رہے ہیں۔ سر ہم کافی اقسام کی بنا رہے ہیں، جس میں انکوبیٹرز ہر طرح کے شامل ہیں، ووڈن، پی وی سی، میٹل، اس کے علاوہ ہم جو ہیں وہ چوزوں والے بروڈرز بھی بنا رہے ہیں، کافی شیپس میں، راؤنڈ شیپ میں بھی بنا رہے ہیں، ریکٹینگولر شیپ میں بھی بنا رہے ہیں، اور اس میں بہت سے اسپیشل قسم کے بھی ہیں، وہ انشاءاللہ ہم آپ کو دکھائیں گے۔ اس کے علاوہ ہم جو ہیں یہ دانہ صاف کرنے والی مشین بھی بنا رہے ہیں، اور الحمدللہ ہمارے علاوہ کوئی بھی نہیں بنا رہا، ہم دانہ صاف کرنے والی سیٹ کلینر میٹل میں بنا رہے ہیں۔ ماشاءاللہ جی۔ سر یہ ہم بھی بس آپ کو سیٹ کلینر کچھ دکھا دیں، تو یہ یہاں پہ آپ دیکھیں گے تین قسم کی ہیں، جس میں پی وی سی ہے، پھر یہ میٹل باڈی میں، اور پھر یہ ووڈن ہے۔ تو سر مشینوں کی ہی بات کر لیتے ہیں، بیسیکلی آپ نے آغاز جو ہے انکوبیٹر سے ہی کیا تھا، تو انکوبیٹر آپ کی جو کیپیسٹی ہے وہ کتنی کیپیسٹی سے کتنی کیپیسٹی تک بنا رہے ہیں؟ سر 25X سے ہم سٹارٹ کرتے ہیں، اور اس کے آگے 100 ابھی تک ہم جو ہے میں تقریباً 50,000 انڈوں تک کی مشین بنا چکا ہوں۔ 50,000 انڈوں تک کی مشین بنا چکے ہیں، تو سر جو مطلب آپ کے پاس ایٹ اے ٹائم ہر قسم کا اسٹاک جو موجود ہوتا ہے، جو مطلب جو کسٹمر کال کرے وہ فوراً آپ کو فوراً مل جائے، تو وہ کون کون سی مشینیں ہیں؟ سر وہ ہمارے پاس 25X سے لے کر تقریباً 580 تک جو ہے نا وہ یہ مشینیں ہر ٹائم ہمارے پاس تیار پڑی ہوتی ہیں۔
यानी कि कस्टमर को हम वेट करने का नहीं कहेंगे, हमारे पास ये स्टॉक हर टाइम रेडी होता है, यानी 580 तक जो है वो एट अ टाइम, इससे ऊपर अगर आप जाते हैं तो उसके लिए ऑर्डर देना पड़ता है। लेकिन वो भी हमारा टाइम ज्यादा नहीं होगा, हम 2 से 4 दिनों में मशीन तैयार कर देते हैं। 2 से 4 दिनों में व्यूअर्स, आपने इनकी वर्कशॉप भी जो है वो चेक करनी है, क्योंकि आप मेरा हाल प्रोमो में भी देख चुके होंगे मुख्तलिफ तरह की जो इनकी वर्कशॉप्स हैं जहाँ पे काम जो है वो बड़ी तेजी से होता है। तो सर कुछ ये जो मशीनें पड़ी हैं इनके बारे में बताइएगा, ये कितने कितने एक्स की हैं? जी ये हमारी 25X की मशीन है, ठीक है, ये मैनुअल मशीन है, ठीक है सर। इसमें जस्ट आपको टेम्परेचर कंट्रोलर मिलेगा जी दोस्तों, ये आप दोस्त देख सकते हैं कि इसकी सारी जो है वो स्टॉक भी यहाँ पे मौजूद है। हाँ जी, उसके बाद सर ये हमारी 40X की मशीन है, ठीक है, मार्केट में 50X की कह के सेल हो रही है, लेकिन ये हमारी 40X की मशीन है, माशाल्लाह जी। ये भी मैनुअल मशीन है, टेम्परेचर कंट्रोलर के साथ है। इसके अलावा मैनुअल में मेरे पास 100X वाली, 200X वाली और ऊपर जितने भी कस्टमर डिमांड करे वो हमारे पास अवेलेबल होती है। 100 और 200 वाला स्टॉक हमारे पास हर टाइम अवेलेबल होता है, माशाल्लाह जी दोस्तों। उसके बाद सर ये हमारी एक डिफरेंट जो मशीनें हैं जो कि हमारी होलसेल में जाती हैं, ये है हमारी 3600 वाली मशीन, ठीक है दोस्तों। इसमें अगर आप मुर्गी के, मोर के या इस टाइप की किसी भी मुर्गी के अंडे लगाए, बर्ड के अंडे लगाए, तो वो 36 आते हैं, ठीक है। अगर आप इसमें छोटे अंडे लगाना चाहें, फॉर एग्जाम्पल ये देखें, ये जी दोस्तों बटेर की एक्स की गालबन जगह बनी हुई है, बटेर के एक्स की जगह है। आप इसमें आजकल कस्टमर्स जो है ना वो और भी इसमें हैच करवा रहे हैं, जैसे कि लवबर्ड्स का आजकल ट्रेंड चला हुआ है, लवबर्ड्स के इसमें एग्स हैच हो रहे हैं, ठीक है, चकोर के एग्स हैच हो रहे हैं, बटेर के एग्स हैच हो रहे हैं, ठीक है। इसी तरह से जो छोटे एग्स है होते हैं वो इसमें आप 156 भी लगा सकते हैं, 156 जो आजकल मतलब छोटे जितने भी चुगोर वगैरह हैं उनके आप हैच करवा सकते हैं, हैच करवा सकते हैं। नेक्स्ट आ जाए तो सर नेक्स्ट कौन सी है? नेक्स्ट इसमें है सर 56 अंडों की ऑटोमेटिक मशीन, ठीक है, 56 अंडों की मशीन है। इसमें सिर्फ आप 56 अंडे ही लगा सकते हैं, इसमें छोटे अंडे नहीं लगा सकते हैं जी दोस्तों। ये आप दोस्त देख सकते हैं कि इसमें छोटे जो है वो एग्स की जो है वो सहूलत मौजूद नहीं है, नहीं है सर। जो पीछे हमने मशीन देखी है 36 एग की और जो आप बता रहे हैं कि 156 ऑलमोस्ट एग जो है वो छोटे भी लग सकते हैं जी, तो इस माशाल्लाह से खूबसूरत प्रोडक्ट की प्राइस क्या होगी? सर 7500 और ये चैलेंजिंग प्राइजेस हैं, होलसेल प्राइजेस हैं। इसकी मार्केट में जो रिटेल चल रही है वो 12 से 13 हजार रुपए चल रही है, यानी आपसे अगर कोई लेगा तो वो 7500 रुपए में, माशाल्लाह जी दोस्तों 7500 रुपए में ये 36X की फुली ऑटोमेटिक मशीन है, जिसमें हर तरह की रोटेशन जो है वो एग जो आपको मेरा ख्याल है कोई भी किस्म की कुछ भी करने की जरूरत नहीं है सर 18 दिन तक जी बिल्कुल ऐसे ही है। माशाल्लाह से शहबाज भाई ये 56X की हो गई, तो इसकी क्या प्राइस होगी? सर इसकी 8500 है, 1000 रुपए ज्यादा है। माशाल्लाह जी दोस्तों इसमें एग्स की कैपेसिटी जो है वो ऑलमोस्ट 20 ज्यादा है जी। और प्राइस जो है इसकी 1000 रुपीज। और अगर सर रिटेल की बात करें, रिटेल की बात करें तो ये 14000 रुपए में मार्केट में सेल हो रही है, 14000 रुपए में दोस्तों सेल हो रही है। नेक्स्ट कौन सी है सर? 80X वाली मशीन है और ये सर हमारी मोस्ट मोस्ट पॉपुलर और मोस्ट जो कह लें कि बेहतरीन किस्म की मशीन है जी दोस्तों। आप 80X दिखाते हैं जी, 80X की सर ये भी फुली ऑटोमेटिक होगी जी, फुली ऑटोमेटिक है और डबल मीटर के साथ है। माशाल्लाह जी ये देखें दोस्तों इसके ऊपर जो मीटर्स वगैरह जो हैं वो लगे हुए हैं और इसमें ह्यूमिडिटी 5 मीटर भी है जी। वो सर इसकी प्राइस क्या होगी? सर इसकी प्राइस 9500 है और ये भी अल्हम्दुलिल्लाह से चैलेंजिंग प्राइस है, चैलेंजिंग प्राइस है जी। बात है पूरा चैलेंज कहीं सर ऑन एयर चैलेंज कर रहा हूँ, ठीक है, जबरदस्त ये प्राइस आपको कहीं नहीं मिलेगी जी दोस्तों। आपने इस चैलेंज के ऊपर कमेंट जो है वो जरूर करना है, आया ये प्राइस जो है वो हमें कहीं और से मिल रही है या नहीं मिल रही। सेकंड चीज और कस्टमर्स को अपने बताना चाहूंगा कि इसमें आप डबल ट्रे भी कर सकते हैं, यानी कि ये 80X की मशीन है, ठीक है, तो आप कल को इसमें से ये हैचिंग ट्रे निकालकर आप इसमें एक और ऑटो ट्रे ऐड कर लें, तो यही वाली मशीन आपकी 160X के तौर पर भी इस्तेमाल हो सकती है, माशाल्लाह जी किया जाता है। नेक्स्ट सर अगर देखें तो ये कौन सी मशीन? सर ये हमारी 112 अंडों की मशीन है, ठीक है, उसके बाद फिर ये वाली नीचे आ जाती है 160 अंडों वाली मशीन। इसमें एक स्पेशल चीज है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा, 160X की है सर ये जी, 160X की है, इसको हम 240 के लिए भी यूज कर सकते हैं। सही, इसमें क्या चीज ऐड होती है? स्पेशल चीज जो हमने लगाई हुई है ये है इंसुलेशन जी दोस्तों, ये आप दोस्त देख सकते हैं, इससे आपकी बिजली की भी बहुत सी बचत हो जाती है। इसके अलावा इसमें जो है आपका टेम्परेचर ज्यादा देर स्टे करता है जिसकी वजह से बिजली में बचत होती है, और सेकेंडली इससे नमी की वजह से आपकी मशीन खराब नहीं होगी जी दोस्तों। ये आप दोस्त इसमें देख सकते हैं कि प्रॉपर जो है वो हर तरफ से सर इसको इंसुलेशन की गई है और बड़ी बेहतरीन मशीन है। तो सर इसका वो खर्चा पानी क्या होगा? सर ये भी बड़ी बेहतरीन प्राइस के साथ है,
160 हंडो वाली मशीन हम दे रहे हैं 17,000 रुपए में। 17,000 रुपए में दोस्तों ये आपको 160 हंडो की जो मशीन है वो मिल रही है। बिल्कुल। और इसमें एक चीज अगर आप नोट करें, इस कंट्रोलर को देखें, ठीक है, और अब आप ये कंट्रोलर दिखाइएगा जी दोस्तों। ये कंट्रोलर है सर ओनली टेम्परेचर कंट्रोलर, ठीक है, ये टेम्परेचर तो कंट्रोल करता है साथ में ह्यूमिडिटी भी कंट्रोल करता है जी दोस्तों। इसमें आपको दोनों चीजें कंट्रोल मिल रही हैं, जबकि सर इसमें सिर्फ हम टेम्परेचर कंट्रोल है और साथ में ह्यूमिडिटी मीटर डिस्प्ले मीटर है, जैसे कि ये देख लें, ये देखें जी, इसमें ह्यूमिडिटी भी शो हो रही है और साथ में टेम्परेचर भी शो हो रहा है, साथ में टेम्परेचर भी आपको शो करेगा और सर उसको जो है वो अपने हिसाब से कंट्रोल भी करेगा जी। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे ही जी दोस्तों। आपने जो है वो कॉन्टेक्ट नंबर मोहम्मद शहबाज भाई का ये देख लिया, इस पर रब्ता करके यहाँ पे मौजूद कोई भी मशीन जो है वो खरीद सकते हैं। आगे बढ़ते हैं सर, कुछ ये ब्रूडर्स जो हैं इनके बारे में बताइएगा, ये क्या चीजें सर? ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो है मिनी ब्रूडर है और ये एक यूनिक आइटम है इस हवाले से कि ये पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अलावा और कोई भी नहीं बना रहा। आपके अलावा सर कोई नहीं बना रहा, और कोई भी नहीं बना रहा। छोटा चैलेंज है आपका, ये भी मेरा चैलेंज है, छोटा ब्रूडर, ठीक है, छोटा ब्रूडर। ये है बर्ड्स के लिए, ये ब्रूडर है बर्ड्स के लिए, चूजों के लिए नहीं है, ठीक है दोस्तों। ये आप दोस्त देख सकते हैं माशाल्लाह से एक जबरदस्त, मेरा ख्याल है सर आपने कोशिश की गई है कि जितने भी हमारे देखने वाले या शॉप करने वाले लोग हैं उनके बजट को जो है वो खातिर रखा। सबसे पहले बजट है, क्योंकि आजकल आपके सामने महंगाई कितनी हो चुकी है, ठीक है, तो हर इंसान सोचता है कि हम कम बजट में अपना कोई कारोबार शुरू कर सके, और मेरे ख्याल से कम बजट में सबसे बेहतरीन आइडिया यही है जी दोस्तों। आप मतलब थोड़े से मेरा ख्याल है दो को भी आप बच्चे ले लें, रिंग नेक के भी ले लें तो दोस्तों उसके लिए तो सर ये छोटा सा ब्रूडर किस प्राइस रेंज में मिलता है? सर ओनली 3500, ओनली 3500। जबरदस्त दोस्तों, अगर आपने मतलब तीन बच्चे लेने का जेन बनाया हुआ था और बड़ा जो है अगर इसकी बात करें सर ये कितने का? सर ये चला जाता है तकरीबन 6000 पे, 6000 में। तो दोस्तों आपने वो उसी प्राइस को जो है वो कम करके आप ये वाले भी ले सकते हैं और खरीद सकते हैं। असल में ये इशू बहुत ज्यादा आ रहा था ना कि अगर किसी भाई के पास एक या दो चिक्स है तो उसके लिए इतना बड़ा ब्रूडर कैरी करके लेके जाता था और उसकी प्राइस भी ज्यादा है, तो फिर हमने उसका सोल्यूशन निकाला है, एक छोटा ब्रूडर हमने मार्केट में इंट्रोड्यूस किया जी दोस्तों। इसका भी सर ऑलमोस्ट हर वक्त स्टॉक मौजूद होता है अल्हम्दुलिल्लाह सर, हर वक्त स्टॉक इसका मौजूद है हमारे। सर एक जो चीज हम यहाँ पे नोट कर रहे हैं आपकी मशीनों में और आपके ने जो ब्रूडर्स हमें दिखाए, बहुत कलरफुल जो है वो आपने चीजों को करने की कोशिश की गई हुई है, तो ये भी एक मतलब कोई एक ही शीट क्यों नहीं लगाई आपने? सर ये हर इंक्यूबेटर में अलग रंग क्यों दिया? ये कस्टमर की डिमांड और मार्केट की डिमांड, मार्केट की डिमांड, क्योंकि सर मेरा होलसेल का काम है, इस वजह से मार्केट से भी डिमांड आती थी कि भाई हम एक कलर देख देख कर बोर हो गए हैं, ठीक है, उसके लिए फिर हमने कलरफुल काम कर दिया कि जिसको जो कलर पसंद है। इसके अलावा अगर आप पुराने जमाने के इंक्यूबेटर्स भी देखें ना, तो वो जब घर में पड़े होते तो बड़ी एक डिफरेंट और एक अजीब सी चीज लगती थी, ठीक है। अब आपके घर में अगर इस शीट में काम हुआ हुआ है, फर्नीचर अगर आपका इस शीट का है, तो आप इसी कलर में ये मशीन बाय कर लें तो ये बुरी नहीं लगती है, एक कमरे में पड़ी एक डेकोरेशन पीस टाइप की चीज। बिल्कुल ऐसा ही है दोस्तों, इसलिए हमने कलर्स में काम किया, हर कलर की जो है यहाँ पे इनके पास शीट मौजूद है, और अगर कोई कस्टमर अपनी डिमांड पे भी जाता है कि भाई मुझे इस शीट के अंदर ही चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल बनाकर देते हैं, कोई मसला नहीं है। हमारी स्पेशल बातों में एक स्पेशल बात यह भी है कि हम एक हफ्ते का 10 दिन का 15 दिन का टाइम नहीं देते हैं, आप आए हमें अपनी डिमांड बताएं सर, हम आपको नेक्स्ट डे आपकी चीज प्रोवाइड करेंगे, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरी लकड़ी की वर्कशॉप भी अपनी है, मेटल की वर्कशॉप भी अपनी है, ठीक है, आपको मेटल में भी चाहिए तो हम आपको विद इन अ डेज 2-3-4-5 डेज में आपको चीज अवेलेबल करते हैं। माशाल्लाह सर, मशीनों के बारे में भी हो गया, ब्रूडर्स भी हमारे हो गए, ये ऊपर पड़ी हुई चीजें जो हैं, इनके बारे में बताएं कि सर ये क्या बला बना दिया आप? सर ये है सीट क्लीनर, ये सीट क्लीनर है जो मार्केट में चल रहा है जी दोस्तों, वुडन सीट क्लीनर। मेरा ख्याल है जितने भी परिंदे पालने वाले हैं बंदे हैं हर कोई इससे जो है वो वाकिफ होगा जी। बिल्कुल, हमने इसमें चेंजिंग लेके आए हैं, ठीक है, बहुत सी कंप्लेन आती थी कि दाना अगर गीला है नमी की वजह से मशीन खराब हो गई या फूल गई या खराब हो गई है, ठीक है, और जितनी महंगाई का दौर है सर आजकल, ठीक है, अब आप बार बार तो मशीन बाय कर नहीं सकते हैं, दाने की वजह से आपकी मशीन फूल गई या खराब हो गई है तो आप बार बार तो मशीन बाय नहीं करेंगे, तो उसका हल हमने निकाला है इन दो सूरतों में, ठीक है जी दोस्तों। ये मेरा ख्याल है मार्केट में फर्स्ट टाइम जो है ये चीज आप देख रहे होंगे के इस टाइप की जो है वो सीट क्लीनर जो है वो आए हुए हैं। हाँ जी, तो सर इनकी खसूसियात बताएं जी। ये पीवीसी की का सीट क्लीनर है जो मार्केट में कुछ लोग हैं जो बना रहे हैं,
ठीक है, ये पीवीसी का सीड क्लीनर, ये अल्हम्दुलिल्लाह हमने मेटल का सीड क्लीनर निकाला मार्केट में और नियर टू वुडन प्राइस, नियर टू वुडन प्राइस। ठीक है सर, कितना तो, अगर फर्क की बात कर लें तो कितना फर्क? हाँ सर, वुडन का मार्केट में से जो सेल हो रहा है, अगर आप मार्केट के लिहाज से बात करें तो वुडन की प्राइस मार्केट में चल रही है तकरीबन 4500 रुपए के करीब, 4000 से 4500 रुपए के करीब, और सिर्फ 1000 के फर्क के साथ हम आपको मेटल का सीट क्लीनर देंगे जो कि लाइफ टाइम चलने वाली चीज है। यानी इसमें कभी भी कोई, क्योंकि सर इसमें इतना पानी तो जाता नहीं, पानी जाता नहीं है, ठीक है इसको ज्यादा। और दोस्तों मेरा हाल है, अगर मेटल की चीज लेते हैं उसको साल बाद रंग कर लिया जाए तो वो नई की नई होती है। सर इसमें रंग करने की भी जरूरत नहीं है, ये पाउडर कोटेड शीट लगी हुई है। जबरदस्त हो गया जी दोस्तों, ये आप दोस्तों को दिखाते हैं, ये देखें यहाँ से बेहतरीन चीजें जो है वो इन्होंने क्रिएट की हुई है आप दोस्तों के लिए, कि आप दोस्त जो है वो यहाँ से हासिल कर। सर अगर पीवीसी की बात करें तो इसकी क्या प्राइस होगी? सर ये भी सेम है, ये आप इसमें वुडन और पीवीसी में सिर्फ 500 रुपए का फर्क है, वुडन और पीवीसी में 500 रुपए का फर्क है जी दोस्तों। अगर आप पीवीसी लेना चाहें या मेटल लेना चाहें या वुडन लेना चाहें तो कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। सर कॉन्टेक्ट नंबर क्या होगा? 0300-8433-893 जी दोस्तों। इस कॉन्टेक्ट नंबर पे सर सुबह से लेकर रात तक, रात से लेकर सुबह तक जी नहीं सर ऐसा नहीं है, आप सुबह 9 बजे से कॉल कर सकते हैं, रात 10 बजे तक, रात 10 बजे के बाद नहीं। उसके रीजन ये है कि डेफिनेटली हमने फैमिली वगैरह को भी टाइम देना होता है, तो बिजनेस का जो टाइम है सर वो सुबह 9 से रात 10 बजे, सुबह 9 से रात 10 बजे तक दोस्तों आप इनको जितना चाहें तंग कर सकते हैं। और जिस चीज के बारे में सर अगर कोई किसी की किसी और से भी ली हुई मशीन है कोई प्रॉब्लम किसी को आ जाती है तो उसका कोई हल आप निकाल के? बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं, मेरे पास अभी इस टाइम एक पड़ी भी हुई है मशीन, अभी आपको दिखाते हैं, वो भी वो किसी भाई की बनी हुई मशीन है और वो हमारे पास आई है ठीक होने के लिए, तो कोई ऐसा मसला नहीं, हम ठीक करके देते हैं उसको। चलें जी दोस्तों उस मशीन को देखते हैं कि उसको क्या मसला हुआ था और इन्होंने क्या किया। जी दोस्तों ये आप दोस्त देख सकते हैं कि शहबाज भाई की रिपेयरिंग की जो वर्कशॉप है यहाँ पे हम मौजूद हैं, और शहबाज भाई इस मशीन के बारे में बताइएगा जी। इसका टेम्परेचर का काफी इशू आ रहा था, उस भाई के एग्स भी काफी खराब हुए हैं, तो ये भाई ने रिक्वेस्ट की, तो मैंने कहा कोई मसला नहीं सर हम इसको रिपेयर करके देंगे, इसका हम टेम्परेचर कंट्रोलर चेंज कर रहे हैं, ठीक है, और कैलिब्रेशन इसके पास करेंगे हम जी दोस्तों। अगर आप दोस्तों को भी किसी किस्म की प्रॉब्लम आ रही है तो इसके लिए भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं जी। शहबाज भाई इस वक्त हम कहाँ पे मौजूद हैं? सर ये है मेरा डिस्प्ले सेंटर, और यहाँ पर सर हर तरफ मशीनें आपने जमा की हुई हैं, कोई कितनी की क्वांटिटी होगी यहाँ पे? सर ये अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ इस शॉप में अभी तक 500 से 600 तक क्वांटिटी मशीनों की मौजूद है, इसके अलावा हमारी गोदाम में भी अल्हम्दुलिल्लाह मशीनें मौजूद है जी दोस्तों। आप दोस्त देख सकते हैं कि यहाँ पे इनके पास एट अ टाइम 500 प्लस जो है ये मशीनें यहाँ पे मौजूद हैं। और अली भाई ये ब्रूडर आपने रखा है, इसकी कोई खासियत तो बताएं। सर ये राउंड शेप का ब्रूडर है, ठीक है, तकरीबन इसमें 70-80 चिक्स आ जाते हैं एट अ टाइम, जबरदस्त हो गया। और ये हमारा चीपेस्ट प्राइस का ब्रूडर है, ओनली इन 4000 जी दोस्तों। ये आप दोस्त देखें कि सिर्फ और सिर्फ 4000 में राउंड शेप में आपको जो है ये ब्रूडर मिल रहा है, और ऑल ओवर द पाकिस्तान जहां पर आप चाहें ये आपको पहुंचा दिया जाएगा। सर, और इसकी एक चीज सिर्फ बता दूं आपको, 4000 प्राइस तो आपको मिल जाएगी, लेकिन 4000 प्राइस इसकी है 2.5 डायामीटर के साथ जी दोस्तों। ये आप देखें जरा, 2.5 डायामीटर के साथ इसमें ये एग्जॉस्ट फैन भी लगा हुआ है जी। शहबाज भाई इसमें दो बल्ब है के एक? सर इसमें दो बल्ब हीटिंग के लिए लगे हुए हैं और एक बल्ब इसमें एलईडी बल्ब लगा हुआ है जी दोस्तों, ये आप दोस्त चेक कर सकते हैं। और एक जबरदस्त चीज जो मैंने इस ब्रूडर में नोट की है कि इसको बेहतरीन किस्म के जो है ये व्हील लगाए गए हैं जो इसको आगे पीछे कहीं पे भी ले जाने में बड़ी आसानी पैदा करते हैं, क्योंकि अमूमन होता है कि हमें ये घर के रूम में रखे हों तो इसको हिलाना भी पड़ जाता है, जिस वजह से बड़ी मुश्किल पेश आती थी क्योंकि ये बहुत ज्यादा वेट वाली चीज हो जाती है। तो बढ़ते हैं आगे और कुछ मेटल की मशीनें भी देखते हैं जी। शहबाज भाई इस वक्त हम कहाँ पे मौजूद हैं? सर ये मेरी मेटल का डिस्प्ले सेंटर है, यहाँ पे सारी आपको मेटल की मशीनें नजर आएंगी जी दोस्तों, मुख्तलिफ कंट्रोलर्स के साथ। ये आप देखें कि यहाँ पे तो सर मेटल की जो मशीन है वो कम से कम किस क्वांटिटी किस कैपेसिटी में और ज्यादा से ज्यादा किस? सर हमारी मेरा हमेशा मार्केट के साथ एक चैलेंज रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उसको पूरा भी किया है। फॉर एग्जांपल अभी ये मैं आपको जो अभी एक चैलेंज मैंने एक्सेप्ट किया हुआ है उसके बारे में भी मैं आपको बताता हूँ। पहले मैं आपको ये बता दूं कि ये सारी 160 हंडो की मेटल बॉडी की मशीन है, ठीक है, और ये मैंने जो है वो जिस तरह की मशीनें यूरोप में बनती हैं
उस तर्ज पे ये मैंने मशीन बनाई और आउट क्लास रिजल्ट आया, अल्हम्दुलिल्लाह आउट क्लास रिजल्ट आया। पहले इसको मैंने खुद टेस्ट किया है, फिर जो कस्टमर्स को मैंने मशीनें दी हैं उनका व्यूज बहुत जबरदस्त आए हैं। ठीक है, आए पहले मैं इसका आपको व्यू करवा देता हूँ। जी दोस्तों, ये आप दोस्त देख सकते हैं कि इसमें तीन ट्रे लगेंगी सर। जी, इसमें तीन रोलिंग ट्रे लगेंगी अगर आप लगाना चाहें, अगर आप इसके साथ हैचर अलग से लें तब ठीक है, लेकिन अगर आप इसमें जो है वो हैचर से अलग नहीं लेते तो आपका जो है ना वो दो रोलिंग ट्रे होगी इसके साथ और एक आपकी जो है वो हैचिंग ट्रे होगी। तो सर इसमें कंट्रोलर कौन सा यूज कर रहे हैं? सर इसमें कंट्रोलर आप अपनी डिमांड के मुताबिक कोई सा भी लगवा सकते हैं। अभी इसमें जो हमने यूज किया हुआ है ना वो XM18 यूज किया हुआ है। जी दोस्तों, ये भी आप दोस्त देख सकते हैं, ये इसके साथ आप देखेंगे तो XM18D भी लगा हुआ है। ये भी देखें जी, ठीक है, ये यहाँ पे भी XM18D। हाँ जी, और इसके नीचे अगर आप आ जाएं तो XM18SW XM18, इस तरह से ये सारे कंट्रोलर्स हमने इसमें लगाए हुए हैं। ये माशाल्लाह, तो जो नीचे पड़ी हुई है सर, ये कितनी कैपेसिटी की मशीन है? सर ये है हमारी 560X की मशीन। जी दोस्तों, और इसमें हैचर्स भी हैं और सेटर्स भी हैं। जी दोस्तों, यहाँ पे आप दोस्त देख सकते हैं कि इसमें कुछ में जो है वो सेटिंग के ऑप्शन है, कुछ में यहाँ पर आप देखें तो ये हम आपको खोल के एक मशीन दिखाते हैं, यहाँ पे इसका रिव्यू करवाते हैं अंदर से, जिसमें मुख्तलिफ बास्केट्स वगैरह और इसके अलावा आप देखेंगे इसकी ट्रेज जो हैं ये भी मौजूद हैं। तो सर ये जो अंदर ट्रे और बास्केट वगैरह हैं ये सारी इंपोर्ट कर रहे हैं आप? जी जी बिल्कुल, ये मैं पर्सनली तौर पे इंपोर्ट तो नहीं कर रहा, लेकिन यहाँ कराची में हमारे एक बहुत प्यारे भाई हैं उनसे परचेज कर रहा हूँ। जी माशाल्लाह से। और सर पीछे वही जो मेटल की हमने पीछे सीट क्लीनर दिखाई है, दोस्तों देखें जरा क्वांटिटी कितनी ज्यादा इनके पास मौजूद है। और पूरे पाकिस्तान में सर अगर कोई दोस्त आपकी डीलरशिप खरीदना चाहता है? सर बिल्कुल बिल्कुल, ये हमने ऑफर बनाई हुई है हमारी रावलपिंडी में, जैसे कि अभी एक ब्रांच ओपन हुई है उसपे कॉलेज रोड पे, कॉलेज रोड के ऊपर, और कहीं पे भी पूरे पाकिस्तान में कोई दोस्त अगर खरीदना चाहे तो उसके लिए कोई लिमिटेशन भी है या? सर अभी हमने उसके लिए कोई क्राइटेरिया फाइनल नहीं किया, ठीक है, लेकिन उसके लिए हम बहुत जल्द ये क्राइटेरिया फाइनल करेंगे और अगर कोई डीलरशिप खरीदना चाहता है तो मोस्ट वेलकम कोई ऐसा इशू। जी दोस्तों, उसके लिए भी आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हैं माशाल्लाह से। मेरा नहीं ख्याल इस तरह की क्वांटिटी में मेटल की मशीनें, सर हमने बाकी तो देखी वो आप मार्केट में भी दे रहे थे। जी जी, तो आया ये मेटल की मशीनें भी आप मार्केट में दे रहे हैं इस वक्त के? नहीं सर, यही मैं चैलेंज की एक आपसे बात करना चाह रहा था कि मैंने असल में एक चैलेंज एक्सेप्ट किया हुआ है कि मैं और मेरा एक अपना खुद का टारगेट भी है कि मैं मार्केट से इंशाल्लाह वुडन की मशीन खत्म कर दूंगा। मार्केट से वुडन की मशीन खत्म कर दूंगा। उसकी रीजन ये है कि उसमें बहुत सी कंप्लेंट्स है, जैसे कि आजकल बिजली बड़ी महंगी हुई हुई है, ठीक है, तो उसमें इलेक्ट्रिसिटी की कंजप्शन बहुत ज्यादा है। सर बिजली से आपने याद करवाया, जो आप मशीन लगा रहे हैं इसके अंदर इंसुलेशन कितनी है? सर इसके अंदर इंसुलेशन, जैसे कि ये नीचे वाली मशीन है इसमें 2 इंच की इंसुलेशन है। ये जी दोस्तों, इसका आपने अगर डोर देखा हो तो उससे मेरा ख्याल है आपको अंदाजा हो जाएगा। फिर उसके अलावा ये रबड़ जो फ्रिज के आप अंदर देखते हैं वो भी यूज की गई है। गैस्केट इसको सर कहा जाता है। जी बिल्कुल माशाल्लाह जी। और ये छोटी मशीन भी अगर लेते हैं तो उसके अंदर भी जो है वो यही चीज जो है वो इस्तेमाल की गई है। सर छोटी मशीन में कितनी इंच की इंसुलेशन है? सर इसमें 1 इंच की इंसुलेशन, 1 इंच की इंसुलेशन है। जाहिर है दोस्तों जो कम खर्चा आपका ज्यादा से ज्यादा कम होगा उतनी ज्यादा। सर शहबाज भाई, ये जो मशीनें हम देख रहे हैं आपने माशाल्लाह इतनी क्वांटिटी में तैयार करके इस वक्त रखी हुई है, तो इनकी इतनी क्वांटिटी में बना दी है, प्राइस क्या रखी है सर? सर प्राइस इसकी अभी हम दे रहे हैं 30,000 रुपए। 30,000 रुपए में किसी को भी? जी बिल्कुल 30,000। सर मैं भी आपके पास आ गया हूँ, इतनी दूर से चल के आपके पास आए हैं, तो कोई हमारे जो देख रहे हैं इतनी तजस्सुस से वीडियो देखते हैं उनके लिए भी तो यार कोई गुंजाइश होनी चाहिए ना? सर क्यों नहीं, जरूर गुंजाइश है, क्यों नहीं है। आपके रेफरेंस से ये वीडियो देख के कोई भी आता है तो हम उसको डायरेक्टली 5,000 रुपए डिस्काउंट देंगे। 5,000 रुपए का दोस्तों आपको इस फुली ऑटोमेटिक मशीन के ऊपर जो है वो डिस्काउंट मिल रहा है, यानी सर 25,000 रुपया। 25,000 रुपया। जी दोस्तों, ये मशीन आपको जो है वो 25,000 रुपए में मिल रही है। सर आपने बताया कि आप मार्केट से लकड़ी की मशीन खत्म करना चाहते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, वो आपका एम है। अगर वो आपका एम है तो आप ये 60 हैंडों की मशीन आपने फुली ऑटोमेटिक बनाई, इसी को आप मैनुअल में लेके जाना चाह रहे हैं? बिल्कुल, मैं मेटल की मशीन को मैनुअल में लेके जाऊंगा, लेकिन ये मशीन नहीं, जैसा कि हम 50 संडों की आपकी लकड़ी की मशीन देखते हैं वही चीज अगर हम उसको मेटल। बिल्कुल बिल्कुल, मेरा वो सैंपल तैयार भी हो चुका हुआ है और एक बड़ी कह लें कि डिफरेंट बात आपको बताने लगा हूं कि मार्केट से आपको 50 अंडों की लकड़ी में मशीन मिलती है सर 4,500 रुपए की।
सही हो गया ऐसे ही है। मैं आपको मेटल की 4500 रुपए में दूंगा। जी दोस्तों, ये एक खुशखबरी है इनकी तरफ से कि आप जो छोटे फार्मर्स हैं, घर पे 10 15 20 मुर्गियां रखने वाले, उनके लिए मेटल की मशीन जो कि आप इस वक्त देख रहे हैं, ये 160 फुली ऑटोमेटिक है, लेकिन इसी बॉडी के अंदर जो है वो आपको 50 अंडों की जो है वो मशीन तैयार करके दी जाएगी सर, सिर्फ 4500 रुपया। और इसके अलावा सर, हम इस मशीन की प्राइस अगर पूछ लें जो 500X की है, इसकी क्या प्राइस होगी सर? ओनली 45,000। माशाल्लाह जी दोस्तों, ओनली 45,000 सर, इससे ज्यादा की तो कॉस्ट आ जाती है जब हम इधर उधर जाएं। सर नहीं, हमारा काम करने का तरीका का डिफरेंट है, ठीक है। बहुत से भाई ऐसे हैं जो कि कह लें कि रातों रात अमीर होना चाहते हैं, लेकिन हमारा ऐसा मकसद नहीं है। हम बिजनेस तो हम कर रहे हैं, हर इंसान जो है वो कमाई के लिए ही जो है वो काम करता है, पेट भरने के लिए काम करता है, लेकिन हम साथ में जो है ना वो फैसिलिटेट भी कर रहे हैं अपने कस्टमर्स को, ठीक है। बहुत कम मार्जिन्स पे काम कर रहे हैं हम। जी दोस्तों, ये वाकई एक मुंह बोलता सबूत है कि 500X की मशीन है, फुली मेटल बॉडी है, 2 इंच की मोटी इंसुलेशन है, और इसके अंदर आप अगर कंट्रोलर देखें तो ये भी सबसे बेहतरीन कंट्रोलर है, जिसमें आपको सारी ऑप्शंस जो हैं वो भी मिल जाती हैं। तो ये मशीन आपको भाई प्रोवाइड कर रहे हैं 45,000 रुपए में। जी 45,000 रुपए सर। इस मशीन में हैचर भी साथ ही होता है या अलग से मिलता है? नहीं, इसमें अगर आप हैचिंग ट्रेज लेना चाहें तो वो अवेलेबल है, वो अवेलेबल है। लेकिन बेस्ट क्या होता है कि सर, जब आप 500X की क्वांटिटी पे जाते हैं तो आपको हैचर अलग से लेना बेहतर है। जी दोस्तों, जब 500X की क्वांटिटी पे जाए तो बेहतर यही रहता है कि आप दोस्त जो है वो हैचर अलग से लें। जी शेबाज भाई, इस वक्त हम कहाँ पे मौजूद है? सर ये अल्हम्दुलिल्लाह मेरी मेटल की वर्कशॉप है, यहाँ पे आप देख रहे होंगे मेटल की मशीनें सारी तैयार हो रही हैं। मैं आपको रिव्यू करवाता हूँ। ये हमारी 1056 अंडों वाली मशीन है, 1056X वाली। इसके साथ ये 528 अंडों वाली मशीन तैयार हो रही है, और ये वो मशीन है जिसके बारे में अभी मैंने आपको बताया था कि जो मैं मार्केट में एक चैलेंज एक्सेप्ट किया हुआ है, 4500 में हम आपको देंगे 50X की मैनुअल मशीन, और वो भी मेटल में। और ये देखिएगा, 1 से 1.5 इंच इंसुलेशन के साथ है, 1 से 1.5 इंच की इसमें इंसुलेशन भी लगा दी है, और जबरदस्त इसकी बॉडी को भी जो है वो मैन्युफैक्चर कर दिया गया। हाँ जी, अभी इसको हम टेस्ट कर रहे हैं, अभी टेस्ट बेस पे है। जी सर। जी दोस्तों, माशाल्लाह से ये भी इन्होंने 2 बनाई है और टेस्ट बेस पे है। हाँ जी, ये सर मेरी बन रही है 264X की मशीन है, ये टिल्टिंग वाली। ये देखें जी दोस्तों, यहाँ पे 264X की हैं, और भाई यहाँ पे जो है वो मुकम्मल तौर पे कटिंग वगैरह का काम भी चल रहा है, और इसके साथ साथ प्रेस वगैरह भी जो है वो चल रही है। जी सर, माशाल्लाह से बेहतरीन काम हो रहा है। जी शहबाज भाई, यहाँ पे वीडियो का करते हैं इख्तिताम, तो लास्ट पे हमारे देखने वालों को कोई मैसेज देना चाहें। जी बिल्कुल, मैं आपसे ये कहना चाहूँगा, जितने भी मेरे भाई बहनें ये देख रही हैं, तो ये एक बहुत अच्छा बिजनेस है जो कि बहुत मिनिमम इन्वेस्टमेंट में है, ठीक है। बहुत कम पैसे आपके लगते हैं और इसकी अर्निंग आपके लिए अच्छी है। एक तो ये मैसेज देना चाहूंगा, दूसरा मैं आपसे ये कहना चाहूंगा, क्योंकि मेरा होलसेल का काम है और मेरी प्राइसेस मार्केट में चैलेंजिंग प्राइसेस है, बहुत कम प्राइसेस है। अगर आपसे कोई भाई, कोई इनक्यूबेटर वाला दूसरा तीसरा भाई, कोई भी बनाने वाला आपसे ये कहे कि मेरी क्वालिटी में फर्क है, तो काइंडली उसकी बात को इग्नोर करें, ठीक है। इग्नोर करके कुछ वक्त के लिए आप मेरे पास आए, मेरी चीज को तसल्ली से देखें, किसी के पास देख कर आए वो अच्छी क्वालिटी बना रहे हैं तो उसको देख कर फिर मेरे पास आए, और फिर आप खुद से ये फाइनल करें कि मेरी क्वालिटी बेहतर है या उनकी क्वालिटी बेहतर। जी दोस्तों, ये बड़ा बेहतरीन पैगाम है कि किसी की बातों में आके किसी के बारे में फैसला नहीं कर लेना चाहिए, एक दफा जरूर विजिट करना चाहिए और इनकी जो क्वालिटी है उसको चेक करना चाहिए और इनके मेयार को भी चेक करना चाहिए। तो अपने दोस्त अजीम अफजल को इसी के साथ इजाजत दीजिए, मिलेंगे किसी और जगह पर किसी और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह निगेबान।